वालेकुम मुजफ्फरबाद दोस्तों, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੌਸਮ ਜਿਹਾ ਸਰਮਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ तो बहुत ज़्यादा ना जेह्ड़े इशू नज़र आ रहे हैं ਜਿਹੜੀਆਂ जानवर च ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਪਾਈਆਂ जा रही ਉਹ ਠੰਡ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਨਮੂਨੀਆ ਜਾਨਵਰਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨੇ ਤੇ ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਮਸਲ ਛੋਟੇ ਨੇ ਏਜ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ मैं मतलब है तो तत्ते ठंडे हुए ने नेरे हुए ने या उस चारा नहीं खा रहे या कोई जिसम ना ठंडा होया समझो ठंड ते नमूनिया दे शिकार हो रहे ने लिहाजा तुसीं कोशिश करो ते ना उन्नू डिक्लोस्टार ते टारोमास्टिन टीका है जिन्हें रिजामास्टिन किया जाता है या पंजाबी विच दाचिया टीका जाया जाता है डिक्लोस्टार ते तेरा रिजामास्टिन उन्नू पंजाबी विच किया जाता पीला टीका अच्छा साढ़े च पाए जाने यार वो ए टीका दे ठीक है। मैं इसलिए तुहानूं थोड़ा जिहा ना वाज़िया बयान कर दस्सिया ते ए जानवर नूं तुसीं ना 25-25 शीशी टीका लगाओ सुबह वो 25-25 शाम लाओ अगर जानवर थोड़ा तुहाडा नेरा होया है या डोन लगदा पिया ओहदी तबीयत या ते पहले तो निस्बत थोड़ा मैं मतलब है डोन नज़र आ रहा है उसकी तबीयत मैं मतलब है खराब नज़र आ रही है पहले तो बड़ा सुस्त होया है तो फिर तुसीं इंजैक्शन लगाओ। अदर जानवर मसलन मट्ठा मट्ठा आफन लाते हैं तो मूँह च पानी सुट्टन लाते हैं समझ लो वो जानवर ना तो ठंड जोर तक चुकी है उन्होंने तुम नमूनिया हो चुका है। हूँ मैं तुम दसना देखो जानवर है होने इस मझ इन बहुत सारा किस्म का नमूनिया हो चुका है। हूँ इस मझ नूं डिक्लोस्टार टारोमास्टिन इंजैक्शन है नहीं ताड़ कर सकते हैं क्यों तो इस मझ नूं तेरा नमूनिया बहुत ज़्यादा हमला कर चुका है जोर कर चुका है इसकी तबीयत जी बहुत ज़्यादा डाउन हो चुकी है इन्हें सांस लैने तकलीफ हो रही है थान वाले बहुत ज़्यादा तकलीफ और तबीयत इन्नी तो डाउन हो चुकी है मैं इसे बयान कर सकता थोड़े सामने नज़र आ रही इसलिए इस तरह जानवर तुम करना है रज ते पानी नहीं पिलाना जेह्ड़े जानवर नमूनिया हो चुके उन्हें रज ते पानी नहीं पिलाना दूसरा ख्याल रखना तुम जेह्ड़ा तुम वंड पाना ना वो सुत्ता दिला ज़्यादा दिला ना हो तीसरा उन्होंने थान ना वो सुत्ता होना चाहिए दिला ना हो तीसरा सब तो वड्डा जेह्ड़ा मसला फौरन तुम उस जानवर ब्रैस्ट इंजैक्शन ये ना तो 4 टीके ने सुते पानी वाले एक सुता टीका होएगा उस टीके वो पानी पा दे जिन्नी वाइल बननी वो तुम इतने सैड ला तो 20 टीका बन जाता वो लाओ। दूसरी टीके फेजल सैम ए इंजैक्शन तुम ए लाना है इनू 25 शीशी ए इंजैक्शन लाना 25 शीशी सुबह 25 शीशी शाम को लैना तो ब्रैस्ट नू एक सैड ब्रैस्ट लाओ एक सैड ते लाओ दो जानवर टीके लाओ जानवर तो जानवर जद तक जानवर तुहाडा मुकम्मल ठीक नहीं हो जाता उन्नी देर तक जानवर की मैडिसन बननी चाहिए पूरी ट्रीटमेंट करनी है। 80 लोग बहुत ज़्यादा मैं देखे हैं तो ना जदों उन्होंने जानवर थोड़ा बेहतर होना शुरू हो जाता ना वो दवाई वालों इफेक्ट चाहिए होंगे छड़ छड़ ठीक है हूँ लग जाए पट्टे खान दरअसल वो अंदरों वो बुखार होंगे नमूनिया ठंड होंगी वो खत्म नहीं होंगे वो दोबारा जो हमला करता ना जानवर की डेथ हो जाती इसलिए मैं तुम बार बार कहना जेह्ड़ा भी है उन्होंने जड़ तो बीमारी खत्म किया जाए ताकि दोबारा ना जेरी वो जन्म लै असं उत्तों दरख्त वड़ छड़ने वो थोड़ा फिर फुट पैंता है लिहाजा असी बीमारी थोड़ा इलाज होंगे तो मुकम्मल इलाज होंगे असं छड़ छड़ने और जो दोबारा हमला करना वो जानवर जान चली जाती यह चीज़ा ख्याल रखते रहो तो अपने जानवर से हूँ ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है अंदर बंद चलो तो ताज़ा पानी पिलाओ ये मैं इजाजत चाहवागा। शेर मियाँ साहब का कलाम है तो लजदी नालू टुटदी चंदी उस लजदी नालू टुटदी चंदी नी बेकदरां दी यारी चंडा होया लड़ नेरियों छुटिया तितरियों बनी तुझरी सारी ते जेड़ा दानशमंद उन्हों तदी सप नहीं लड़दा जेड़ा दानशमंद उन्हों तदी सप नहीं लड़दा एक थुडू 2 वारी ते मुर मुर पैन पलेथे उन्होंने मत जिन्हां दी मारी ते यार मेरे ने मैनू तोहफा ते लिया ताबल दी तस्तूरी ओ यार मेरे ने मैनू तोहफा ते लिया ताबल दी तस्तूरी जद मैं थोला इत्थे बुल्ले आवन जद मैं तोला ते होवे पूरी। अस्सलाम वालेकुम।